back again with a new video. Today in this video we're going to talk about unboxing of an item which I have ordered from shopclues.com at a very cheap rate. अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और पास में बेल आइकन को भी दबाएं ताकि जब भी मैं अपने नए वीडियोस लाऊं आपको जल्दी से पता लग जाए। चलिए अनबॉक्सिंग शुरू करते हैं। तो हमारे पास ये पैकेज है। अभी इस पैकेज के बारे में बात करते हैं। शॉपक्लूज से मंगाया गया है और इसके अंदर है एक वॉलेट। जी हाँ, इसके अंदर एक वॉलेट है और हम देखेंगे इस वॉलेट में कि वो कितने का हमें पड़ा है और उसकी अनबॉक्सिंग करेंगे। सबसे पहले तो ये वॉलेट मुझे से मिला 49 रुपीज़ का। इसकी प्राइस 120। आफ्टर अप्लाइंग द कूपन मुझे पड़ा ओनली 49 रुपीज़। लेट्स जस्ट अनबॉक्स। यूज अ कटर, इसे कट करते हैं। पैकेज ओपन हो चुका है अभी तक। इसमें से हमें मिलता है एक ग्रीन कलर का लिवाइस ब्रांड है, बट आई डोंट थिंक सो कि ये ओरिजिनल लिवाइस होगा। हम इसे ओपन करते हैं। सो इस तरह का ये दिखता है अपने वॉलेट। क्वालिटी प्रीमियम है, गुड, बट क्या एक्सपेक्ट करेंगे 49 रुपीज़ के अंदर। वैसे काफ़ी चल रहा है। यहाँ पे पॉकेट है, आप में कॉइन स्टोर कर सकते हैं। यहाँ पे अपने कार्ड डाल सकते हैं। यहाँ पे फिर 2 वॉलेट्स हैं। यहाँ पर अपने कार्ड्स यहाँ पे नोट्स कर सकते हैं। सो दिस वाज द क्वाइट अनबॉक्सिंग एंड वेरी क्विक अनबॉक्सिंग ऑफ PU Levi's branded sports wallet. And you can order this from shopclues.com. I will put the link in the description. Thank you so much guys for watching this video.